सर ये आपका जो प्रेशर वाला स्क्रू है ये आपका यहाँ पे है, जिससे कि मशीन में ब्लेड की कटिंग का प्रेशर ज़्यादा है, ब्लेड पे लोड ज़्यादा पड़ रहा है, जिससे वो बेंड होके चल रही है और बेरिंग ऊपर से घिस रही है तो फट जा रहा है। आपको इसका जो ये लेबल है सेंटर में कर देना है सीधा। ये देखिए इस तरीके से, जैसे ऐसे सीधा कर देंगे आप तो इसका वेट इक्वल हो जाएगा। ये हैंडल घुमा के आप ऐसे कर दीजिए।